In today's lecture, we will study about the methods of deduction of level. Methods of reduction of levels. Leveling survey karne ke baad aur leveling data record karne ke baad kis tarah mukhtalif points ke reduced level maloom kiye jate hain. To determine the level of different points with reference to datum is known as a reduction of levels. To determine level of different points with respect to datum is called reduction of level. In leveling, reading are taken at different places with the help of level and staff. Then levels of these places are derived with respect to the benchmark. All these readings are written in a book, and this book is known as a field book. All the data is recorded. All the data is recorded in a book, and that book is called a field book. Okay. Generally, there are two types of reduction of levels. You can say that also methods. Methods of reduction of levels. Reduction of levels, and that is a rise and fall method. Rise and fall method. And the second one is line up collimation method. In this lecture, our focus will be on the topic rise and fall method. With the help of this method, how you can find the reduced level of different points. So this is a very easy method. In this method, level of different points are calculated with the help of reduced level of each other. Okay, in this method, levels of consecutive points present in an order are calculated with reference to level of previous points. Rise and fall method mein, isme jab aap log reduced level, mukhtalif kisam points ke reduced level calculate karte hai, to un points ke reduced level jo previous points hota hai uski madad se malum kiya jata hai. For example, iska 100 hai, to phir is point ka jo reduced level hai wo is point ki madad se malum kiya jata hai. For example, iska malum hai ki wo 101, phir iske baad is point ka reduced level previous jo reduce hai iski madad se nahi balki is wale point ki madad se malum kiya jata hai. So in this method, the reduced level of all points, the reduced level of any point is calculated with the help of a previous points. In this method, the field book page is very simple. Station point, back site, inter site, fore site, rise, fall, reduce level, and the last one is remarks. Okay. So the table which I have drawn, that is a shows a simple field book, a page of simple field book. Okay. Now, in order to explain this rise and fall method, I will assume some values, and then I will calculate that values in front of you in order to understand this method precisely and conceptually. For example, I have values 1,
1.5, 1, 2, 1.5, 2, and the last one is 3. Now look at this table. These are the values. The first benchmark, the reduced level a pass point as 100, and in front I will here write here benchmark BM. The first reading taken, that is considered a backside. Then after that, two other reading are taken, 1.5 and 1, that is an inter-site, and the last reading, which is 2, that is post side. After this, the position of instrument is changed. So here you can write a change instrument. Change instrument, or you can write here a CP, change point. Okay, and then another after that, that is a 2 is the post side, and then instrument position is changed. And then the first reading that's taken, that is 1.5. So here you will take utmost care. आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करना चाहिए कि ये last reading foresight जो है, foresight back side इसके सामने होना चाहिए. सही है, back side. अगर ये 1.5 आप नीचे लिखेंगे तो फिर आपका पूरा calculation गलत हो जाएगा. 1.5, इसके बाद फिर एक साइड दिया गया है जो कि एंटर साइड 2 है, और इसके बाद लास्ट जो है 3 है आपके साथ. अब इसको किस तरह कैलकुलेट करते हैं डिफरेंट पॉइंट्स. जिस तरह मैंने आप लोगों को कहा कि राइज एंड फॉल मेथड में जो रिड्यूस लेवल मालूम किए जाते हैं वो विद द हेल्प ऑफ प्रीवियस पॉइंट्स की मदद से मालूम किए जाते हैं. यहाँ पर देखिए ये 1 है और ये 1.5 है. तो सिंपल रूल है, बड़ा वैल्यू लार्ज वैल्यू से छोटा वैल्यू माइनस करो. 1.5 से 1 जब आप माइनस करते हो तो आपके पास 0.5 आता है. अब सवाल ये पैदा होता है कि ये राइज में लिखेंगे या फॉल में लिखेंगे, सवाल ये पैदा होता है. तो ये बात जहन में याद रखिए. देखिए रीडिंग इंक्रीज हो रहा है, जब रीडिंग इंक्रीज होता है तो यह फॉल होता है. ये रीडिंग, ये देखिए 1, 2, 3, 4, 5, ये रीडिंग है. तो ये देखिए ये आपको फॉल शो कर रहा है. आप इस तरह जा रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5. ये देखिए ये आपको जो है फॉल शो कर रहा है. तो जब रीडिंग इंक्रीज होता हो तो ये आपको फॉल होता है. या दूसरा इसका सिंपल रूल ये है कि अगर आप नीचे से ऊपर वाला माइनस करते हैं तो ये फॉल होगा, आपके पास वैल्यू नेगेटिव में आएगा. सही है. या तीसरा रूल, अगर आप ऊपर से नीचे वाला माइनस करते हैं तो आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा. माइनस आप उनके साथ नहीं लिखेंगे, लेकिन उस वैल्यू को आप फॉल में लिखोगे. तो 1.1 या इस तरह सिंपल रूल है, 1.5 माइनस 1 क्या आता है, 0.5. इस तरह भी कर सकते हो, 1 माइनस 1.5 क्या आता है, माइनस 0.5. तो इस माइनस का मतलब ये है कि इसको आप लिखेंगे, इस 0.5 को आप लिखेंगे फॉल में. लिख लिया. अब इसके बाद 1.5 से 1 माइनस करना है. तो ये देखिए पॉजिटिव आता है, 1.5 से 1 माइनस करिए पॉजिटिव आता है. ऊपर से नीचे वाला तो ये राइज, नीचे से ऊपर सब्ट्रैक्ट करना ये फॉल. अच्छा, तो आपको तो बहरहाल पॉजिटिव वैल्यू लाना है. तो 1.5 माइनस 1 ये फिर आप करेंगे तो आपके पास ये फिर जो आएगा 0.5 राइज में लिखोगे. इसके बाद 1 से 2 आप माइनस करेंगे तो ये फिर फॉल है. 1 माइनस 2 तो माइनस 1 आता है, तो माइनस 1 आपको फॉल में यहाँ पे लिखोगे. ठीक है. इसके बाद 1.5 से 2 तो ये फिर आपके पास जो है 1 से 2 गया. सही है. फिर 1.5 से 2 तो ये फिर आपके पास 0.5 माइनस 0.5 आता है. देखिए 1.5 माइनस 2 तो माइनस 0.5, तो फिर यहाँ पे लिखेंगे 0.5. इसके बाद 2 से 3 गया तो फिर आपके पास 1 आता है. 2 माइनस 3 क्या आता है, माइनस 1. माइनस ये शो करता है कि आप उसको फॉल में लिखोगे, तो ये आपके पास फॉल में आ गया. अब क्या करना है,
सिंपल रूल है, जब आप रिड्यूस लेवल मालूम करते हैं प्रीवियस फर्स्ट पॉइंट का, तो रिड्यूस लेवल मालूम है जिस पे बेंच बैक स्टार्ट लिया गया था वो है 100, वो है 100। अब क्या करें, फाल माइनस करना है और राइज उसके साथ ऐड करना है, तो 100 माइनस 0.5 आपके पास क्या आता है 99.5, यहाँ पे लिखेंगे 99.5। अब ये देखिए इस वाले का मालूम करने के लिए इसके सामने देखिए राइज है, तो इसके साथ ये जमा करें तो दोबारा 100 हो जाएगा, 100 हो जाएगा। इसके बाद ये फिर पाल है तो 100 माइनस 1 तो ये 99 बन जाएगा, फिर 99 से 0.5 सब्ट्रैक्ट करते हैं तो 98.5, और फिर 98.5 से 1 जब आप सब्ट्रैक्ट कर चुका पाल है तो ये फिर आपके पास आ गया 97.5। ये आपके पास आ गए रिड्यूस लेवल्स, मुख्तलिफ किस्म के मुख्तलिफ पॉइंट्स के रिड्यूस लेवल आपके पास आ गए, कौन से मेथड से, राइज एंड फाल मेथड से। ये आपके पास जो मेथड है वो है राइज एंड फाल मेथड, और ये टेबल क्या शो करता है, यह टेबल जो है ये कैलकुलेशन पेज है, फील्ड बुक का पेज है, सही है, कौन से मेथड के लिए, राइज एंड फाल मेथड के लिए। अब यहाँ पे एक और, अब आपको किस तरह पता चलेगा कि मैंने जो रिड्यूस लेवल के जो पॉइंट्स मालूम किए हैं आया ये ठीक है या गलत, मेरे कैलकुलेशन में कोई फ़र्क तो नहीं है, तो उसको मालूम करने के लिए यहाँ पे तीन किस्म के चेक अप्लाई हो जाते हैं। पहला चेक, समेशन ऑफ बैक साइड माइनस समेशन ऑफ फोर साइड दैट विल बी इक्वल टू समेशन ऑफ राइज माइनस समेशन ऑफ फॉल एंड दैट विल बी इक्वल टू फर्स्ट रिड्यूस लेवल माइनस लास्ट रिड्यूस लेवल। अगर ये कंडीशन आपके पास पूरा हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका कैलकुलेशन करेक्ट है। समेशन ऑफ बैक साइड कितना है आपके पास, 1.5 और 1, तो ये आपके पास आ गया 2.5 माइनस समेशन ऑफ फोर साइड कितना है, 2 और 3, ये आपके पास आ गया 5, समझ आ गया, इज इक्वल टू समेशन ऑफ राइज कितना है 0.5 माइनस समेशन ऑफ फॉल कितना है 0.5 1 हो गया और ये 1 तो ये आपके पास आ गया 1 और ये आपके पास 3 आ गया, इज इक्वल टू फर्स्ट रिड्यूस लेवल कितना है, यहाँ पे आप उसको लिख सकते हैं, इन दोनों से नेगेटिव आता है आंसर, तो यहाँ से भी आप नेगेटिव ट्राई करेंगे तो नेगेटिव लाने के लिए ये लास्ट हो जाएगा, लास्ट रिड्यूस लेवल माइनस फर्स्ट रिड्यूस लेवल 97.5 माइनस 100, इससे आपके पास आता है 2.5 माइनस 2.5 इज इक्वल टू 3 से 0.5 गया तो इससे भी आपके पास आ गया माइनस 2.5 इज इक्वल टू 97.5 सब्ट्रैक्ट करेंगे 100 से तो आपके पास आता है माइनस 2.5, तीनों बराबर है। इसका मतलब यह है कि आपने जो रिड्यूस लेवल मालूम किए है, आपने जो कैलकुलेशन की है ये करेक्ट है। तो ये था राइज एंड फॉल मेथड। राइज एंड फॉल मेथड में हम कंसेक्टिव रीडिंग के जो राइज एंड फॉल मालूम करते हैं वो विद द हेल्प ऑफ जो है प्रीवियस पॉइंट की मदद से मालूम करते हैं, फिर राइज को जमा करते हैं, फॉल को सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो इस तरीके से मुख्तलिफ पॉइंट्स के रिड्यूस लेवल मालूम हो जाते हैं। तो ये तरीका था राइज एंड फॉल मेथड, जो मुख्तलिफ पॉइंट्स के रिड्यूस लेवल इस तरीके से मालूम किए जाते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।